नमस्कार दोस्तों, फिर से एक न्यू व्लॉग में स्वागत है। तो मेरा चैनल है ट्रक लवर बाई देवा और मेरी चैनल के और से आप सभी को हर हर महादेव। दोस्तों जो मेरा चैनल है यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम में आती हूँ और दोस्तों मैं हमेशा नए नए गाड़ियों के बारे में अपडेट देता हूँ। पहले भी मेरा एक चैनल था ट्रक लवर बाई देवा, तो मेरा किसी सिस्टम की कारण से वो चैनल मेरा हट गया है, तो ये न्यू चैनल ओपन किया हूँ। तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब एंड फॉलो कीजिए और मेरे चैनल से जुड़े रहिए। न्यू गाड़ियों के बारे में अपडेट दूंगा। जो गाड़ी अभी खड़ी है दोस्तों, गिल ट्रक बॉडी में फर्स्ट चेचिज आई है, टाटा की 4425 और टाटा की 4832 भी आई है। दोनों 4832 भी है और अभी जो फ़िलहाल आई है 26 मॉडल 4932, उसका भी रिव्यू देंगे। तो मेरे चैनल पे आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर एंड फॉलो कीजिए और जिस दोस्त को भी गाड़ी ख़रीदना है तो मेरे चैनल को, मेरे वीडियो को उनका साथ शेयर कीजिए। क्योंकि दोस्तों टाटा ने बहुत ज़्यादा गाड़ियों में चेंजेस कर दिया है कि पहले जो 4225 था, आपको 42 टन का पेलोड मिलता था, उसको अब 4425 कर दिया। क्योंकि आपको इसमें 44 टन का पेलोड मिलेगा। तो जब बॉडी वगैरह लग जाएगा तो आपको पहले 30 टन का पेलोड मिलता था, अभी दोस्तों इस गाड़ी में आपको 32 टन का पेलोड मिलेगा। तो हर चक्कर में आपको दोस्तों 2 टन का मुनाफा गाड़ी कमा के देगा। और दोस्तों डीजल माइलेज सेम है, टायर जो सेम है, हर चीज़ इस गाड़ियों में सेम है। बस आपको 18 कुंटल का पेलोड हमेशा ज़्यादा ले जा पाओगे हर चक्कर में। तो इसी का हिसाब से टाटा ने लॉन्च किया है 4425 और 4932, तो उसका भी वीडियो अपडेट करेंगे। और दोस्तों अगर किसी दोस्त को गाड़ी ख़रीदना है तो मेरे वीडियो को शेयर करना और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो और मेरे चैनल से जुड़े रहो नए नए अपडेट के लिए। और दोस्तों इस गाड़ी में दोस्तों आपको डीजल सेम कहेगा, टायर का साइज़ सेम। बाकी जो है 4425 में दोस्तों जो आगे पीछे सेम एक कमानी का काम किया है, बस आगे से एक कमानी हटा दिया। पहले 4 कमाना आता था, 4 जो पट्टा भी बोलते हैं पट्टा आता था, अभी 3 पट्टा आया है। और पिछला जो एक्सेल है जिसमें स्ट्रेवल है, इसमें भी 4 कमानी पहले जैसे मुकाबले सेम ही दिया गया है पहले के मुकाबले। और दोस्तों जो लिफ्ट एक्सेल है सिंगल बैलून डबल बैलून में सिंगल टायर लिफ्ट एक्सेल 14 टायर में टाटा की पहले सेम रखा गया है। बाकी जो है पेलोड कहाँ से ली है दोस्तों, जो डमी एक्सेल और मेन एक्सेल आता है तो इसका पोजीशन में चेंजेस किया। पहले दोस्तों जो टायरों का गैप था 15 से 16 इंची का था, अभी दोस्तों 30 इंची गैप कर दिया। मुर्गे का सेटिंग जो है पहले से चेंज कर दिया। पहले जो पीछे वाला हेल्पर एक्सेल का जो कमानी था मुर्गे का साथ आया करता था, तो अभी दोस्तों इसको चेंज करके थोड़ा पीछे किया और मुर्गा बड़ा कर दिया है। और दोस्तों जो स्लिप गाड़ियों का स्लिप का प्रॉब्लम था टाटा ने उसको भी सुधार कर दिया। अब पहले के मुकाबले ये गाड़ी कम स्लिप होगा। बाकी दोस्तों पहले के मुकाबले ये गाड़ी में टायर का घिसावट थोड़ा ज़्यादा होगा। बाकी चेचिस से लेकर हर चीज़ टाटा वालों ने बहुत ही हैवी दी है और आपको हर चक्कर में 18 कुंटल की पेलोड ज़्यादा मिलेगा। तो हर चक्कर आपका 18 कुंटल ज़्यादा ले जाएगा तो गाड़ी आपको ज़्यादा मुनाफा छोड़ेगा। तो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक एंड फॉलो सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।